हेलो एवरीवन, डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू कंप्लीट द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द चैप्टर, चैप्टर 7, द लास्ट लीव. इन दिस, इन द बिगनिंग वी रेड दैट हाउ टू फ्रेंड्स सू एंड जॉनसी यूज टू लिव अलोंग विद ईच अदर एंड दे यूज टू अर्न देयर लिविंग बाय मेकिंग पेंटिंग्स एज दे वर गुड आर्टिस्ट, ओके, एंड गुड फ्रेंड्स ऑल्सो. नाउ दे यूज टू लिव इन अ स्मॉल फ्लैट विच वॉज ऑन द थर्ड फ्लोर ऑफ एन ओल्ड बिल्डिंग. Now once Jhansi, okay, she falls ill of pneumonia. She continues looking out of the window. The doctor visits her. He gave her medicines, but there was no improvement in her health. Now what was the reason behind it? The doctor tells Sue, her friend, that if this kind of condition continued, then she will not recover of her illness. Sue finds that Jhansi is counting the leaves which was on the ivy creeper outside the window. Jhansi believes illogically that she will die with the fall of the last leaf. She used to count the leaves every day. Okay, and as the leaves were falling down, she was thinking that she is going to die and her life will end when the last leaf of that creeper will fall. Sorry. Now she made her all efforts to get her recover from her illness. Okay, Jhansi. She talks about fashions and clothes. She whistles while working to divert her mind from her illness. And she also decides to paint an old miner. And she asks Jhansi not to look at the window. So we read that she talked about a person named Burman, okay, who was living at the ground floor of their building. She went there, she talked to him about the condition of Jhansi, that how she was thinking about her life. Here we read till the last, Jhansi was sleeping. They went into her room, okay, and from that Burman didn't say a word and he went back to his room. So here, till here we did in our last video. Now let us move further. Jhansi woke up next morning. In a feeble voice, she asked Sue to draw the curtains. तो Jhansi सुबह उठती है, ठीक है, और feeble यानी बहुत ही कमज़ोर भरी आवाज़ से वो Sue को कहती है कि अब ये पर्दे तुम हटा दो, मैं देखना चाहती हूँ कि वो पत्ती गिर गई होगी, सो डैट आई हैव टू डाई. Sue वॉज नर्वस. ना Sue बहुत नर्वस थी, बहुत ही ज़्यादा डिप्रेस थी कि अगर वो लास्ट लीव वहाँ पर नहीं हुई तो वॉट विल हैपन. शी ड्र्यू बैक द कर्टन्स वेरी रिलक्टेंटली, ओके, अनविलिंगली. तो उसने वापस वो कर्टन्स हटाए, ठीक है, रिलक्टेंटली. ओ, she exclaimed as she looked at the vine creeper. Look, there is still one leaf on the creeper. It looks quite green and healthy. In spite of the storm and the fierce winds, it didn't fall. So when unwillingly, यानी उसको लग रहा था कि अगर मैंने पर्दा हटा दिया, curtain हटा दिया और वो leaf वहाँ पर नहीं हुई तो, but when she drew the curtains, what she saw that the leaf was still there. She was quite happy to see that thing. She was very excited. She was very happy. She said to Jhansi, देखो वो पत्ती अभी भी वहीं पर ही है और कितनी green और healthy है. It's in spite of the storm and the fierce wind, यानी इतने तेज़ हवाएं, आंधी तूफानों के बावजूद भी ये पत्ती नहीं गिरी. It didn't fall. I heard the wind last night, said Jhansi. I thought it would have fallen. It will surely fall today. Then I will die. तो Jhansi मानने को तैयार नहीं. वो कहती है कि नहीं, मैंने रात को बहुत तेज़ हवाएं सुनी थी. I heard the wind last night. तो I thought it would have fallen. मैंने सोचा वो गिर गई होगी. लेकिन आज definitely, surely वो गिरेगी. Okay. Then I will die. और मैं मर जाऊँगी. You won't die, Sue said energetically. Sue उसको समझाती है, उसको कहती है कि तुम नहीं मरोगी. यू हैव टू लिव फॉर योर फ्रेंड्स. वॉट वुड हैपन टू मी इफ़ यू डाई.
अगर तुमको कुछ हो गया तो मेरा क्या होगा, तुमको अपने फ्रेंड्स के बारे में भी सोचना चाहिए। जॉन्सी स्माइल्ड वीकली एंड क्लोज्ड हर आइज। जॉन्सी कुछ भी नहीं कहती है, सिर्फ स्माइल करती है और आंखें बंद कर लेती है। आफ्टर एवरी आर और सो शी वुड लुक आउट ऑफ द विंडो एंड फाइंड द लीव स्टिल देयर, इट सीम टू बी क्लिंगिंग टू द क्रीपर। तो वो हर एक घंटे बाद उसी क्रीपर पर, उस लीफ पर उसकी नज़र होती है। शी लुक्स आउट ऑफ द विंडो, शी फाइंड द लीफ इज स्टिल देयर। वो देखती है कि वो पत्ती अभी भी वहीं हैं। ऐसा लग रहा था जैसे कि वो क्रीपर पे यानी उस बेल के ऊपर टंगी हुई है और कभी भी हल्के से झोंके से वो गिर जाएगी। इन द इवनिंग देयर वॉज अनादर स्टॉर्म बट द लीफ डिड नॉट फॉल। शाम होते ही वापस वही स्टॉर्म, आंधी तूफान शुरू हो जाते हैं, तेज़ हवाएं शुरू हो जाती है, लेकिन वो पत्ती नहीं गिरती है। जॉन्सी ले फॉर अ लॉन्ग टाइम लुकिंग एट द लीफ, देन शी कॉल्ड आउट टू सू। बहुत देर तक उसको देखती रहती है, उस पत्ती को, उसके बाद वो सू को बुलाती है। हियर शी रियलाइज दैट वॉट एवर शी वॉज डूइंग वॉज रियली अ बैड थिंग। उसको शायद इस बात का एहसास हो जाता है कि जो वो कर रही थी, जो उसका बिहेवियर था, तो जो नेगेटिव थिंकिंग थी, जो उसकी साइकोलॉजी थी, वो बहुत गलत थी, जो उसको नहीं करना चाहिए था। शी कॉल्स सू, शी सेड टू हर, आई हैव बीन अ बैड गर्ल, यू हैव लुक्ड आफ्टर मी सो लविंगली एंड आई हैव नॉट कोऑपरेटेड विद यू। कि मैं बहुत ही बुरी लड़की हूँ, तुमने मेरा इतना ध्यान रखा, इतना केयर किया, डॉक्टर को बुलाना, मेडिसिंस देना, सूप बना कर देना, उसके साथ बातें करना, इंटरेस्ट क्रिएट करना, पॉजिटिविटी लाना, लेकिन फिर भी जॉन्सी ने उसको कोऑपरेट नहीं किया, उसके साथ कोऑपरेट नहीं किया। आई हैव बीन डिप्रेस्ड एंड ग्लूमी, शी सेज, मैं बहुत ही डिप्रेस थी और बहुत ही ग्लूमी, सैड और सेल्फिश बनी रही। द लास्ट लीफ हैज़ शोन मी हाउ विकेड आई हैव बीन, यानी वो जो लास्ट पत्ती थी उस चीज़ ने मुझे रियलाइज़ करवाया कि मैं कितनी विकेड यानी कितनी क्रूअल और कितनी बुरी लड़की हूँ। आई हैव रियलाइज्ड दैट इट इज़ अ सिन टू वॉन्ट टू डाई। मुझे एहसास हो गया कि मरने के बारे में सोचना भी एक बहुत ही बड़ा क्राइम है, एक सिन है, एक गुनाह है। ठीक है, यू नो कमिटिंग सुसाइड इज़ ऑल्सो बिगेस्ट क्राइम, इट्स नॉट अ गुड थिंग टू डू दिस, इवन गॉड विल नॉट एक्सेप्ट यू, ओके, दिस ऑफेंस ऑफ योर्स। सू हग्ड जॉन्सी, देन शी गेव हर लॉट्स ऑफ हॉट सूप एंड अ मिरर। जॉन्सी कोम्ब्ड हर हेयर एंड स्माइल्ड ब्राइटली। फिर सू जॉन्सी को गले लगाती है और उसको सूप देती है पीने के लिए, मिरर लाकर देती है जिससे जॉन्सी अपने बाल बनाती है और फिर उसके चेहरे पे वापस खुशी भरी स्माइल आ जाती है। इन द आफ्टरनून द डॉक्टर केम, दिन को डॉक्टर आते हैं। आफ्टर एग्जामिनिंग हिज पेशेंट ही टोल्ड सू, जॉन्सी नाउ हैज़ द विल टू लीव, आई एम कॉन्फिडेंट शी विल रिकवर सून। नाउ व्हेन इन द आफ्टरनून द डॉक्टर केम, जॉन्सी को एग्जामिन करने के बाद उन्होंने कहा कि अब जॉन्सी को देखकर लगता है कि वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाएगी, ओके, शी विल रिकवर सून। नाउ आई मस्ट गो डाउन स्टेयर एंड सी बर्मन, वो कहता अब मुझे नीचे जाना है और बर्मन को देखना है। ही इज़ ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम निमोनिया बट आई एम अफ्रेड देर इज़ नो होप फॉर हिम। तो उसको भी, बर्मन को भी निमोनिया हो रहा है, लेकिन डर है मुझे शायद ही वो सर्वाइव कर पाएगा या ज़िंदा रह पाएगा, क्योंकि ही वॉज सीवियरली सफरिंग फ्रॉम निमोनिया। तो देर इज़ नो होप फॉर हिम, यानी उसके बचने की कोई चांसेस नहीं हैं। द नेक्स्ट मॉर्निंग सू केम एंड सैट ऑन जॉन्सीज बेड। अगले दिन सुबह सू आती है, जॉन्सी के पास बैठती है, उसके हाथ को अपने हाथ में लेकर कहती है, टेकिंग आई हैव समथिंग टू टेल यू, मुझे तुमसे कुछ कहना है। मिस्टर बर्मन डाइड ऑफ निमोनिया दिस मॉर्निंग, ही वॉज इल फॉर ओनली टू डेज। द फर्स्ट डे द जेनेटर फाउंड हिम ऑन हिज बेड, हिज क्लोथ्स एंड शूज वर वेट एंड ही वॉज शिवरिंग, ही हैड बीन आउट इन दैट स्टॉर्मी नाइट। तो वो कहती है, मिस्टर बर्मन जो निमोनिया से बहुत
सफ़र कर रहे थे उनकी डेथ हो गई है, और उनका जो जेनिटर है, जेनिटर यानी केयर टेकर, उसका ये कहना है कि सिर्फ 2 दिन से ज़्यादा वो बीमार नहीं हुए, और एक दिन उसने, यानी जब वो बीमार हुए उसके फर्स्ट दिन उसने देखा कि बर्मन के बेड के पास उसके जो कपड़े और शूज़ थे वो गीले थे, वेट थे, ठीक है, और वो ठंड के मारे काँप रहे थे। ही हैड बीन आउट इन दैट स्टॉमी नाइट, यानी उस दिन आंधी तूफान वाली रात में वो बाहर थे, अपने रूम के बाहर थे। देन दे फाउंड अ लैडर एंड अ लैंटर्न स्टिल लाइटेड लाइंग नियर हिज बेड। देर वर ऑल्सो सम ब्रशेस एंड ग्रीन एंड येलो पेंट्स ऑन द फ्लोर नियर द लैडर। तो उन्होंने क्या देखा कि एक लैडर यानी एक सीढ़ी है, एक लालटेन, ठीक है, जो अभी भी जल रही है, जो उनके बेड के पास थे, कुछ ब्रशेस ग्रीन और येलो कलर पेंट्स ऑन द फ्लोर जो वहाँ लैडर के पास ही पड़े हुए थे। जॉन सी डियर सेसु लुक आउट ऑफ द विंडो, लुक एट दैट आईवी लीफ, हैवंट यू वंडर्ड व्हाई इट डजंट फ्लटर व्हेन द विंड ब्लोज। तो सू जॉनसी को कहती है कि विंडो के बाहर देखो, उस लीफ को देखो, क्यों नहीं वो लीफ गिरती है, इतनी तेज़ हवाओं के बाद, आंधी तूफान के बाद भी वो पत्ती एज इट इज़ वहाँ पर है। हैव यू वंडर्ड व्हाई डजंट फ्लटर व्हेन द विंड ब्लोज, दैट्स बर्मन्स मास्टर पीस, ही पेंटेड इट नाइट द लास्ट लीफ वेल। यानी ये बर्मन ने ड्रॉ की है, पेंट की है उस लीफ को, जिस दिन वो लास्ट लीफ गिर गई थी उन्होंने उसी समय नई लीफ यानी वहाँ पर वो लीफ ड्रॉ की थी, पेंट की थी, और ये उनकी लाइफ का एक मास्टरपीस है। और मास्टरपीस इसलिए भी है क्योंकि उनके इस मास्टरपीस की वजह से किसी एक की जान बच गई, उसमें पॉजिटिविटी आई, चाहे उनको अपनी जान गंवानी पड़ी, और यही रीज़न है उस ठंड की वजह से वो उनको निमोनिया हुआ एंड ही डाइड विद इन 2 डेज। ओके, सो हियर वी हैव कंप्लीटेड आवर चैप्टर। थैंक यू।